अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू माय चैनल। होप सो कि आप सब बिल्कुल ठीक होंगे। आज मैं आपके साथ अगवानी पुलाव यानी काबली पुलाव की रेसिपी शेयर करूंगी। ये पुलाव बहुत ही डिफरेंट स्टाइल का होता है क्योंकि इसमें बहुत ही कम मसाले यूज होते हैं, जिस वजह से ये हेल्दी और लाइट सा होता है। तो अब हम लोग अगवानी पुलाव बनाना शुरू करते हैं, लेकिन उससे पहले अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो काइंडली सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर लें, इससे वीडियो की नोटिफिकेशंस फ़ौरन से मिल जाएगी। काबली पुलाव के लिए यहाँ पर हम लोग 3 पाव गोश्त यूज़ कर रहे हैं और इसको हम लोगों ने नॉर्मल से हट कर थोड़े बड़े पीसेस में काट लिया है। तो अब हम लोग इसका कुकिंग प्रोसेस स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम लोग घी को डालकर गरम कर लेंगे। यहाँ पर हम लोग हाफ कप घी यूज़ कर रहे हैं। घी गरम हो चुका है, अब इसमें हम लोग प्याज डाल देंगे। 2 बड़े साइज के हम लोगों ने प्याज लेकर इसको स्लाइस में काट लिया है। प्याज को अब हम लोगों ने गोल्डन ब्राउन करना है, बहुत डार्क ब्राउन नहीं करना, क्योंकि काबली पुलाव थोड़ा लाइट कलर का होता है, इसलिए हम लोग प्याज को ब्राउन नहीं करेंगे, उसको लाइट ही रहने देंगे। ये सारे इंग्रेडिएंट्स हम लोग आधा किलो चावल के हिसाब से यूज कर रहे हैं। प्याज हो चुका है, अब इसमें हम लोग 1 टेबल स्पून लहसुन पेस्ट डाल देंगे और इसको भी इसके साथ भून लेंगे। अब यहाँ पर हम लोग इसमें गोश्त डाल देंगे। 3 पाव हम लोग इसमें गोश्त यूज कर रहे हैं। इसको मिक्स कर लें। यहाँ पर हम लोगों ने गोश्त के देखें बड़े बड़े पीसेस रखे हैं, क्योंकि अफगानी पुलाव में थोड़े बड़े साइज के पीस यूज होते हैं। आप लोगों की चॉइस है, अगर आप लोग छोटे पीस रखना चाहें तो छोटे पीस भी रख सकते हैं गोश्त के। इसको अब हम लोगों ने बिल्कुल अच्छे से भून लेना है। यहाँ पर हम लोगों ने घी यूज किया है, क्योंकि घी में इसका टेस्ट बहुत ही जबरदस्त सा आता है। गोश्त को देखिए हमने अच्छे से भून लिया है। अब इसमें हम लोग नमक डाल देंगे 2 टेबल स्पून, या आप अपने टेस्ट के हिसाब से भी डाल सकते हैं। इसको मिक्स कर लें। इसमें सिर्फ नमक ही जाएगा, कोई हम इसमें मिर्च वगैरह कोई ऐड नहीं करेंगे। गोश्त को हम लोगों ने अच्छे से भून लिया है। अब इसको हम लोग गलाने के लिए इसमें पानी डाल देंगे। पानी हम लोग तकरीबन इतना डालेंगे गोश्त इसमें डिप हुआ हो और इसमें अच्छे से गल भी जाए, और फिर इसकी यखनी भी हम लोगों ने यूज़ करनी है। गोश्त को हम लोग थोड़ा ज़्यादा गलाएंगे, इसलिए अब इसको हम लोग 1 घंटे के लिए कवर कर कर रख देंगे। काबली पुलाव के अंदर जो चीज़ें यूज़ होंगी उसके लिए हम लोगों ने 3 गाजरें ली हैं और इनको हम लोगों ने जूलियन कट कर लिया है। हाफ कप हम लोग मेवा यानी किशमिश यूज़ कर रहे हैं और उसके साथ इसमें हम लोग बादाम यूज़ करेंगे। अब इनको हम लोगों ने हल्का सा फ्राई कर लेना है। इसके लिए हम लोग 2 टेबल स्पून ऑयल डालेंगे। ज़्यादा ऑयल नहीं डालना हमने। और इसमें अब हम लोग मेवा डाल देंगे और साथ ही ये बादाम भी। इसको मिक्स कर लें। फ्लेम को हम लोगों ने मीडियम रखा हुआ है, बहुत ही जल्दी ये फ्राई हो जाएंगे। 2 से 3 मिनट हो गए हैं और ये देखें अच्छे से फ्राई हो गए हैं। देखिए मेवा थोड़ा फूल भी गया है। अब इनको हम लोग इससे निकाल लेंगे। थोड़ा सा ऑयल इसमें है, इसलिए हम लोग 1 टेबल स्पून और ऑयल डालेंगे गाजर को फ्राई करने के लिए, और इसमें हम लोग गाजर डाल देंगे। 3 अदद हम लोगों ने गाजरें ली हैं और इनको हम लोगों ने जूलियन कट कर लिया है। गाजर को हम लोग इतना फ्राई करेंगे कि थोड़ी सी सॉफ्ट हो जाए। साथ ही इसमें हम लोग 2 टेबल स्पून चीनी डाल देंगे। इसको मिक्स कर लें। गाजर और मेवे का कॉम्बिनेशन काबली पुलाव में बहुत ही ज़बरदस्त लगता है। आप लोग इसको ज़रूर ट्राई करें, बहुत ही लाइट और हेल्दी सा ये पुलाव है। अब देखें गाजर हमारी थोड़ी सी सॉफ्ट हो चुकी है, अब इसको भी हम लोग निकाल लेंगे। काबली पुलाव के लिए हम लोगों ने आधा किलो सेला चावल लिए और इनको हम लोगों ने 2 घंटे के लिए भिगो दिया था। यहाँ पर हम लोग गोश्त को भी चेक कर लेंगे। देखिए ये गोश्त कितना ज़बरदस्त सा गल चुका है। यहाँ पर हमें यखनी कम लग रही है, इसलिए इसमें हम लोग 1 गिलास और गर्म पानी डाल देंगे। इसमें अब हम लोग साथ ही 2
लिया था। और ये अगवानी पुलाव को हम लोगों ने ज़बरदस्ती प्रेजेंटेशन के साथ आप लोगों के सामने देखें रेडी कर दिया है और ये बहुत ही ज़बरदस्त सा बना है। बहुत ही कम मसाले इसमें यूज हुए हैं, तो आप लोग भी इसको ट्राई करें और अपना फीडबैक कमेंट सेक्शन में ज़रूर दें। ये रेसिपी अच्छी लगी हो तो इसको लाइक और शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। थैंक यू। अल्लाह हाफिज।